بیبیوں بہنوں بھراؤ بچوں اور بچوں السلام علیکم. آج تک آپ مجھ کو نکی سکرین پر تھوڑے ٹائم کی کہانیوں میں دیکھتے رہے ہیں، مگر آج میں آپ کی خدمت میں بڑی سکرین پر بڑی کہانی لے کر دست پنجے کے لیے خود حاضر ہو گیا ہوں. اس کہانی میں ایکشن ہے، ڈرامہ ہے، موسیقی ہے، ٹریجڈی ہے، کامیڈی بھی ہے. وہ بچنا تو بیٹھ جانا، باقی میں بیٹھے بیٹھو بیٹھو چند میں بیٹھو. اس کہانی میں جتنی خوبیاں اور اچھائیاں ہیں وہ ساری کی ساری میرے ساتھیوں کی ہیں، اور جتنی غلطیاں اور کوتاہیاں ہیں وہ ساری کی ساری میری ہیں. ان کے لیے میں آپ سے معافی کا خواستگار ہوں. آپ سب کی ہر دفعہ تشریف آوری پر آپ کا اپنا کرمداد آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہے. مجھے اپنی آنکھوں کی فکر نہیں ہے پتر، تیرا دکھ ہے بیٹی. تو اپنے گھر چلی گئی ہوتی تو میں سکھی ہو جاتا. اپنی آنکھوں کا غم بھول کر میری فکر پڑ گئی تجھے، بوجھ ہونا تجھ پر. پگلی، بیٹیاں بوجھ ہی تو ہوتی ہیں. آنکھیں بے نور ہوں تو یہ بوجھ اور بھی بڑھ جاتا ہے. چاچا خدا کے لیے میری فکر چھوڑ دے، اپنی آنکھوں کی علاج کی بات کر. فخر الدین شہر جا بسا اور عاصم تو ہمیں بھول ہی گیا. وہ لاکھ شہر میں گھر بسا لے پر گاؤں سے ان کا رشتہ نہیں ٹوٹے گا. پتر، تو فخر الدین کو نہیں جانتی. وہ جتنا لالچی ہے اتنا ہی بے مروت بھی ہے. اور پتر جی تم کیا سمجھتے ہو، فخر الدین نوٹوں والا عقل سے پیدل ہے؟ اور اس دن 10 روپے کا ہرا نوٹ کیا، آج 3,100 روپے کی کڑی گا. رب بھی سوچا دیجیے مجھے نہیں پتا. پتر جی ابھی تھوڑی دیر کے بعد تمہاری کھل میں سے گواچی کڑی کی آواز آئے گی، ٹک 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 ٹک. چوری جی ککھ نہ رہے ہمارا اگر ہم نے کہیں کڑی دیکھی ہو جی. اور ندانو بے پوپا چوچ بچوچو، اور میں تم کو پنڈ کی سردی کرکتی تکوں میں سے نکال کے ٹھنڈے بکسے والے کمرے میں بٹھایا تم کو. انگریزی برتنوں میں دنیا کی نیاد دیکھ رہی بھائی، تم بندے بن جاؤ گے بندے. پر نا جی کتھے چودھری جی، میں اندر ہی نہیں آیا سویر سے جی، مجھے پتہ ہی نہیں ماں سے میں. پتر جی ابھی تھوڑی دیر کے بعد تمہارے اندر میں سے کڑی نکلے گی. ابھی میرا نام بھی فخر الدین نوٹوں والا ہے، میں تو تمہارے ساتھ ہی جاؤں گا. چودھری جی رب دی سو اللہ دی. رات کو جو کھانسی ہوتی ہے بڑی کڑکے اور درکے کے ساتھ آئے. اچھا اور پتر جی یاد آیا، جگر سڑتا رہتا ہے. سب ٹھیک ہو جائے گا میاں جی. پتر جی اب پانی لا کے آ میرے لیے. اچھا جی. پتر جی چوری ہو گئی جی، 3,100 کی کڑی 3 دن سے پہلے پہلے چکی گئی. اور مجھے تو پتا تھا قیمتی کڑی کو چک چکا کا خطرہ رہتا ہے، پر تو نے ضد کی اور میں نے خرید لی. غسل خانے میں دیکھی آپ نے؟ ایک غسل خانہ، اور 9 کے 9 غسل خانے، 8 کے 8 بڑے کمرے، اور 4 ٹھنڈی مشینوں والے کمرے، برانڈے، الماریاں،
हत्ता के क्लीन तक चुके फेंक चुका हूँ मैं। इसका मतलब है खो गई, नुकसान हो गया आपका। आ पुत्र, पर तू कोई फिक्र ना कर माय डियर पपन, मैं नूरे और कुकू को थाने जमा करवाया हूँ, और जब उनकी खुंब ठपी जाएगी तो कड़ी तो क्या पुत्र जी, कड़ियाल निकल आएगा। टन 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 टन। इन्हें मना करे जी, मुझे छेड़ रहे हैं। ओहो, ये आपने क्या जुल्म किया, घड़ी तो मैं बांध आया था। आपको मुबारक हो, मुल्जमान ने घड़ी चुराने का करार कर लिया है। है जी, आखिर दैज मत पास डायरेक्ट अमलदार को मजाक नहीं हूं मैं। मगर जनाब, हम तो केस वापस लेने आए। क्यों जी? हाँ जी, आप समझने की कोशिश तो करें चौधरी साहब, ये तो नवा पुआड़ा है, आखिर समझने की कोशिश करें। और वैसे भी केस जो है ये मेरे अख्तियारात की त्रीजी मंजिल से भी हमको चला गया है। बात तो सुने, डोंट से कोशिश विद मी। जनाब वो बेकसूर है, घड़ी मिल गई है। ये तो फिर दूसरा केस दर्ज होगा। क्या मतलब? मतलब ये है कि झूठा मुकदमा दर्ज कराने पर आप दोनों का चलान होगा। मगर बेगुनाह को सजा नहीं मिलनी चाहिए। बेचारे नवे नवे पिंड से आए हैं, समझा करें ना। अच्छा अच्छा, वैसे आपकी इंसाफ पसंदी वेख के तो मेरा दिल तो गार्डन गार्डन हो गया। वेडी आदर जनाब आदि, बचिया वो पट्टे जो है वो कच्चा कच्चा काटा क्या है या पक्का पक्का है? ना जी ना, केस तो अभी ड्राइंग रूम के बाहर ही रखा हुआ जनाब आदि। अच्छा तो काका सिपाही भज जा और परे अरमान से केस को उठा के यहाँ पे ले आ। बेहतर जनाब आदि, बहुत बहुत शुक्रिया हवालदार साहब। वो चंद मई शुक्रिया अदा करना है तो मेरे इस मोहसिन बुजुर्ग का अदा करो, जिनकी वजह से मैं मामले की तह तक पहुंच गया। केस हाजिर है सर जी। और कुछ बार बरामदे में अरमान से खड़े रहो और दुआ दो करमदास के इंसाफ को। इधर ये तो है जी। चौधरी साहब, अब मामला निपटने की खुशी में चाय तो चलेगी ना? वो तीफे काटे जी। चौधरी साहब, बच गया अद्धा किलो दूध पत्ती। बेहतर जनाब, मीठे तेज। काम भी कर लिया करो, फिर चाय पीते रहते हो बाहर। सर जी, मैंने अभी बड़े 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 नबेड़ा है। अच्छा, ठीक ठीक नबेड़ा ना जी। सर जी, तो फिर पारे हो के जरा मेरे कमरे में आओ ना जरा। ओके सर जी। पुत्र जी, पिंड पहुंच कर सबसे पहले मुख्तार खास नबी बख्श को मिलना जी। बेहतर। उसे कहना कि सारा अगला पिछला हिसाब किताब। यार गल सुने ना, और ये हिसाब किताब को अंग्रेजी में क्या कहते हैं भला? अकाउंट्स। सारा अकाउंटेंट चुकी लिया है। और पुत्र जी गल सुनो ना, आती दफा एक अदद काली टाली की कड़वंजी भी लेते आना। कड़वंजी अब्बा जी? ओए आहो पुत्र, लोग इन चीजों से शहर में कोठियां सजाते हैं, हम पला क्यों ना सजाए? क्यों जी? न्याज पर और किस किस को बुलाना? तुमने खत किस किस को लिखा था पला? एक अजीज नंबरदार को और दूसरा, हाँ, चाची अलबख्श को नहीं बुलाना? ज्यादा हक तो उसी गरीब का बनता है पर वो अन्ना हो चुका है, उसे रह नहीं दो, कहाँ बेचारा शहर में तके खाता फिरेगा। अच्छा जी। हाँ, याद आया कि जीजे नंबरदार को, दुल्हे कटे को और जीजे चप्पन को जरूर कहना। अच्छा जी। वो आए, बचपन के यार बेली हैं, मिलते हैं तो कलेजे में ठंड सी पड़ जाती है। Thank you.
असल में जुदाई के दिन लंबे होते हैं। सारा सारा दिन तुम्हारे इंतजार में गुजरता है। अब मैं तुम्हें शहर नहीं जाने दूंगी। तुम मुझे रोक भी ना सकोगे। क्यों? मैंने वहाँ क्लिनिक खोल लिया। वो क्या होता है? अस्पताल होता है छोटा। अब तो कभी कभार ही आ सकूंगा। मुझे अकेली छोड़ के जाना था तो वादे क्यों किए थे, कसमें क्यों खाई थी? आसिम, तुम मुझे भूल गए ना? वहां रहना मेरी मजबूरी है रसिया। मेरे बगैर रहोगे? तुझे भी साथ ले जाऊंगा पगली। भला कब? कब? जिस दिन मेरी गाड़ी सजरे फूलों से लदी होगी, और वो दिन दूर नहीं। और उस दिन का इंतजार करते करते चाहे मेरी जान चली जाए। मैं बहुत जल्द तुम्हें चाचे से मांगूंगा। मैं तो करीबन करीबन अनकरीब शहर जा रहा हूँ। लंबी चौड़ी नौकरी मिल रही है मुझे चाचा। हाँ, ये खबर तो अच्छी सुनाई थी। मैं वैसे तुझे बुरी खबर भी सुनाता। बुरी खबर? खबर को छोड़ चाचा, तुझे जीरो घर से बाहर ना जाने दिया। अरे अभी गई है, आ जाएगी। शायद आज ना आई आए। क्या बकवास कर रहा है तू? कहा गया ना गर्मी, सियानों ने ठीक ही कहा है, सच कड़वा होता है और बंदे को ठुए की तरह लड़ जाता है। जा, चला जा यहाँ से। मेरे दिल में शक की चिंगारी ठानने आ गया। जा रहा हूँ चाचा, जा रहा हूँ। काश तू देख सकता कि किस वक्त नजर कहाँ है और किसके साथ बैठी है। तेरी आंखों में मैल आ गया है राजे, अंधा हो गया है तू। आंखों के अंधे का इलाज तो है चाचा, पर तेरे जैसे अकल के अंधे का कोई इलाज नहीं है। रजिया, मैं तुम्हारे घर गया था। किस लिए? तुम्हारा इंतजार करने। मैंने तुझे कितनी दफा कहा है ना किया कर मुझसे ऐसी बातें। नाराज हो गई हो? तुझे पता है मैं शहर जा रहा हूँ और मुझे बड़ी ऊंची नौकरी मिल गई। ये हुआ मसूर की बात। रजिया, रजिया तू मेरा इंतजार करेगी ना? मरने का? तू मेरे साथ कौड़ा बोलती है? मैं तो तुझे देखकर जिंदा हो जाता। अगर तू जिंदा होता तो ये भी जानता कि गांव की बेटियां गांव की इज्जत होती हैं और गांव के बेटे उनकी इज्जत पर कुर्बान हो जाते हैं, रास्ता नहीं रोकते। रजिया, झांझर के चनक में चोरी छुपी है, कहां से आई है? बोल, बोलते क्यों नहीं? आसम है तो चाचा। अब उसका तेरा क्या वास्ता? कोई वास्ता नहीं। नहीं,
बचपन से तो यही सुनती आई हूँ कि उसकी मांग है। तो उसकी मांग ही तो नहीं है। जिस रोज मेरी जमीन बिक के तेरी माँ के इलाज पर लग गई, आसिम का बाप फखरुद्दीन बदल गया, वो तुझसे नहीं मेरे मुरब्बों से अपना बेटा प्याना चाहता था। उस वक्त वो कंगाल था, मैं मुरब्बों वाला था, मगर वक्त की रेत मेरे हाथों से सरक गई। अब उसके पास बहुत सी दौलत है और मेरे पास यादों के सिवा कुछ भी नहीं। मगर आसिम तो बहुत अच्छा है चाचा, वो तो तुझे भी मिलने आ रहा था। अगली आंखों वाली होकर सपने देखती है। हम जैसों की आंखें सपने देखने के लिए तो होती है चाचा। सपने पूरे ना हो तो मोतिया बनकर आंखों में उतर आते हैं पुत्र। आज के बाद सोच समझकर घर से बाहर कदम निकालना, इसलिए कि गरीब की इज्जत घर ही में महफूज होती है। शुक्र है आज दूसरा दिन चढ़ने से पहले ही घर आ गए। अभी तो 12:15 बजे हैं। असगर कहाँ है? वो तो कब का सो चुका। अब आए हो तुम आधी रात को? सलमान के घर पार्टी थी, वो पास हुआ है ना? वो पास हुआ है। और तू अगर फेल हो गया तो क्या हुआ? लोग फेल नहीं होते क्या? और तीन दफा तो मैं भी फेल नहीं हुआ था एफए में से। ना शर्म ना आई तुझे पार्टी में जाते हुए? तौबा है, इतनी तफ्तीश भी अच्छी नहीं होती घर में। पढ़ लेगा, अभी उम्र पड़ी है ना। कब तक पर्दे डालती रहोगी इसकी कालकों पे तुम? हैं? जब भी कोई बात करने लगता हूँ तो हौसला बढ़ा देती हो इसका। समझा लूंगी मैं प्यार से, चलो आप। आग समझा लोगी तुम? गजब खुदा का, बच्चों की पढ़ाई, कपड़ा लगता, दवा दारू, इतने पैसे में मुझसे गुजारा नहीं होता। आई तो पहली तरीक है, आई तो अपना मूड राजी राजी का खजरा पहनी ना। कभी दिन में घर आओ तो पता चले ना कितनी मुसीबतों से गुजरता है दिन। ये कुड़ी कहीं अजकुरी तो नहीं रहा है? दुख देने को ऐसी बातें करता है। सातवीं में थी तो पूछा था ये कौन है, अब 11वीं में है। 24 घंटे ड्यूटी पर रहना, कभी सोचा इसके लिए कुछ बनाया? मगर तुम्हें तो कुछ बनाया तनाया होगा। जायदाद मुरब्बे है ना तेरे, बनाया तनाया होगा। ये जूम जोगी तो अपने घर जान जोगी हो गई है। तीन कपड़ों में कौन ले जाएगा इसे? जहेज जोड़े जेवरात कहाँ से आएंगे? बलिए लुके, हमारे जमाने में तो चांदी का जेवर होता था। आग भी लगाते और तेल भी डालते, किसी के सामने कहोगे तो लोग पागल कहेंगे तुम्हें। ये तो वाकई खोपे वाली बात है। अपना कर्म कर। कहाँ जाना है आपको? हमें कहीं नहीं जाना। बारिश हो रही है, मैं आपको ड्रॉप कर देता हूँ। जी नहीं शुक्रिया। तकल्लुफ की कोई बात नहीं, आइए आइए ना। यही समझ लीजिए। आप क्या करते हैं? मैं ओके इंडस्ट्रीज का मैनेजर हूँ। आजकल गाड़ी के बगैर तो गुजारा बिल्कुल नहीं होता। बड़ी अच्छी गाड़ी है आपकी। जी शुक्रिया। कहीं बैठकर आइसक्रीम ना खा लें, क्या ख्याल है आपका?
एज यू लाइक। कार में बैठी है और कार लेकर फरार हो गई। कैसी बात करते हैं आप हवलदार साहब, हम आपको कार चोर दिखाई देती है। देखो बीबी, पांच उंगलियां बराबर नहीं होती, आखिर वो भी तो कोई खवातीन होंगी ना। बहरहाल ये वो कुआ कब का है? ये कोई आधा घंटा पहले की बात है। अच्छा, आधा घंटा पहले की बात है। वैसे इस किस्म की शिकायतें मुझको पहले भी मिल चुकी हैं वड्डी बहन। बड़े अफसोस की बात है, मैं आपको वड्डी बहन लगती हूँ? मेरी उम्र तो अभी सिर्फ 15 साल है। माफी चाहता हूँ बलुंगड़िए, बहरहाल आपके पर्स मिले ना मिले, लेकिन मुलजमान को एक ना एक दिन करमदाद के शिकंजे में आने पड़ेगा। आप तसल्ली रखें। वालेकुम सलाम। शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी आपकी। ओए जी, बच्चे इधर आए ना जरा। आधा जनाब अली, इन औरतों का दुख सुनकर काकश भाई मेरी तो तबीयत खिलर गई है। तूने अपनी सारी तनख्वाह पिंड तो नहीं भेजी ना? ना जी ना, कुछ ना कुछ मरण जून तो रखनी पड़ता है। बैठी वो सदके जाओ तेरे, अपने मरण जून में से आधा किलो दूध पत्ती तेज मिठा बच के लाया मेरे बच्चिया। जा वे, जाते हुए बच रहा है, जरा मोटरसाइकिल वाले मुंडे पर गहरी नजर रख रहा है। हेलो स्वीटहार्ट, अरे लिफ्ट दे रहा हूँ, लिफ्ट मांग तो नहीं रहा? कोई बात नहीं, आज मोटरसाइकिल पर गुजारा कर लो, कल गाड़ी ले आऊंगा। हे, मेरा नाम याद है ना असगर? तुम्हारे दिल की किताब के हर सफे पर मेरा ही नाम लिखा होगा, है ना? बहुत घटिया हो, तुम्हारी बहन के साथ ही ऐसा ही होता होगा। अरे गुस्से में ना आओ मेरी जान, घटिया हूँ नहीं, सिर्फ तेरे लिए हुआ। आ जाओ, अरे बैठ जाओ ना मेरी जान, भागो नहीं, अरे बैठ जाओ ना। ए भाई, क्यों तंग करो इस बेचारी को? क्यों, तुम्हारी बहन लगती है क्या? ओ मियां, जाओ जाओ, चलते फिरते नजर आओ। तो तुम बास नहीं आओगे? अब बास का बच्चा। Thank you.
क्या कर रहे थे तुम? ये क्या दंगा फसाद मचाया हुआ था? कुछ नहीं जनाब, दो लड़के लड़की को छेड़ रहे थे। ना वो तो लड़की को छेड़ रहे थे, तुम क्या कर रहे थे? तुम हो कौन? मैं डॉक्टर आसिम हूं। और माफ करें, आए थे उठे उठे। कब से हो रहा है ये ड्रामा? 2 महीने से रोज तंग करते हैं मुझे। पहले क्यों नहीं बताया? क्या कहती आपसे? कैसे बताती? लेकिन आज मैं खालिद भाई से साफ साफ कह दूंगी कि खबरदार उसे कुछ कहा। भाई से ना कहूं तो किससे कहूं? जानती नहीं उसे, हर वक्त जान हथेली पे रखे रहता है। किसका जिक्र हो रहा है? हेलो एवरीबॉडी, क्या बात है? कोई जवाब ही नहीं देता। खैर ये तो है ना। खालिद भाई आपसे एक बात कहना थी। हर वक्त पैसे मांगती रहती है। जाओ बेटे, तुम जाओ जाके कपड़े बदलो। जाओ मेरा बेटा। अकलमंद भी है, आंखों वाली भी है। भला इसे शहर के रास्ते की क्या खबर? आज अगर फखरुद्दीन से तेरा मेल जोल होता तो ना बेटी बोझ बनती तुझ पर और ना कोई इलाज में रुकावट होती। जो अल्लाह को मंजूर था वही हुआ। दिल छोटा ना कर, जिनका कोई नहीं होता उनका खुदा होता है। जल्दी से स्टेशन चला जा और शहर पहुंच जाना और वहां से किसी से आंखों के अस्पताल का पूछ लेना। चाचा, शहर कैसा होता है? बाकी लोग कैसे होते हैं? मस्ताने दीवाने किसी की हमें नहीं परवा, दिल जो माने करेंगे वही हम, हमें किसी से है क्या। हम मस्ताने दीवाने किसी की हमें नहीं परवा, दिल जो माने करेंगे वही हम, हमें किसी से है क्या। कह दो जमाने से यारों, झुकाने से झुकती है ये दुनिया। हम मस्ताने दीवाने किसी की हमें नहीं परवा, दिल जो माने करेंगे वही हम, हमें किसी से है क्या। दुनिया हमसे डरती है, किसी से कब हम डरते हैं। दुनिया हमसे डरती है, किसी से कब हम डरते हैं। दुख देकर खुश होते हैं, अपनी मर्जी करते हैं। कर लो जो करना है, एक दिन तो मरना है, कब क्या हो किसको पता। हम मस्ताने दीवाने किसी की हमें नहीं परवा, दिल जो माने करेंगे वही हम, हमें किसी से है क्या।
झपकने में हम तो सारा काम दिखाते हैं। कल के झपकने में हम तो सारा काम दिखाते हैं। जो भी हमसे उलझते हैं अपनी जान से जाते हैं। किसको ये फुर्सत है जो इतना सोचे के गुजरेगे किस दिल पे क्या। हम मस्ताने दीवाने किसी की हमें नहीं परवाह। दिल जो माने करेंगे वही हम हमें किसी से है क्या। कह तो जमाने से यारो झुकाने से झुकती है ये दुनिया। हम मस्ताने दीवाने किसी की हमें नहीं परवाह। दिल जो माने करेंगे वही हम हमें किसी से है क्या। जिंदगी में फुर्सत कहाँ। जवाब तो है मेरे पास मगर जवाब फिर कभी। फिलहाल रास्ता दो मुझे। रास्ते तुम्हारे कदमों से आने बढ़ते हैं सर। मेरी चाहत का अंदाजा नहीं तुम्हें। हम सबकी जिंदगी हवा में रखे चिरागों की तरह है। हवा का एक सरकश झोंका हमें मौत की नींद सुला सकता है। मोहब्बत जिंदगी है। पल भर की मोहब्बत से सारी जिंदगी चकमक चकमक करने लगती है। फिर एक जैसा काम करने वालों को एक दूसरे से मोहब्बत करनी चाहिए। बेहतर है कि हम दोनों अपनी अपनी डगर पर चलते रहें, चुपचाप अलग थलग। पल भर का भरोसा है न एक सांस की खबर है। कम ऑन। Thank you.
फैक्ट्री जाया हो गया बॉस। कैसे? लगता है मुखबरी हुई है बॉस। माल का क्या हुआ? माल वापस ले आया हूं और लाश भी। गुड। मरने वाले की मां को ले आओ। ओके बॉस। हेलो थ्री डीज, आज माल नहीं पहुंच सकेगा। मुखबर कौन है? कहां है? ये आशियाना तुम्हारी पहली और आखिरी पनाहगाह है। तुम्हें साया देता है, हिफाजत करता है तुम्हारी सबके जुर्म सबके गुनाह अपने सीने में दफन करके खुशियां बांट देता है। ये आशियाना मोहसिन है तुम्हारा, है या नहीं? अगर कोई अपनी जमीन, अपनी छत, अपने साए, अपने आशियाने, अपने मोहसिन से गद्दारी करे तो उसकी सजा क्या होती है? बोलो, जवाब दो। मौत, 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 मौत। बदनीयत बदकिस्मत भी होता है, अंजाम की खबर होती तो मुखबर बनने की जरूरत कभी ना होती तुझे। सीखना चाहते हो तो सीख लो, इब्रत है तुम सबके लिए। दो जहानी पला करे जिसने मेरे वेले पुत्र को इतनी अच्छी जगह गांव पर लगाया है। बिल्कुल ठीक। पुत्र से मिलने आई हो? जी हाँ। मिल लो, मीठी नींद सो रहा है। कचार में रोना रुलाना मना है। क्या हुआ मेरे बेटे को? क्या हुआ? लाश के बदले इतना कुछ दे रहा हूं कि सात जिंदगियां गुजार सकती हो। ले जाओ, ये सब नोट तुम्हारे हैं। माँ को एक बेटे की क्यों देते हो? है कोई जिंदगी की कीमत? मुझे नहीं चाहिए ये दौलत। माई, हम कारोबारी लोग हैं, जिसका जितना हक बनता है देकर सोते हैं। मुझे मेरा बेटा चाहिए, मुझे मेरा बेटा दे दो, मुझे मेरा बेटा दे दो। इसे भी ठिकाने लगा दो।
हमें आंखों वाले अस्पताल जाना है बेटी। आंखों के अस्पताल? वो तो बहुत दूर है। बहुत दूर है। आइए मैं आपको पहुंचा देती हूँ। नहीं बेटी, हमें रास्ता बता दो, हम खुद चले जाएंगे। जवान बेटी का साथ है, मुझे खिदमत का मौका दीजिए, मैं पहुंचा देती हूँ। हमें भी उधर ही जाना है। आइए आइए ना। मेरी बहन है, सीढ़ियों से फिसली और बेहोश हो गई है। डॉक्टर साहब किधर हैं? अभी लेके आता हूँ। इससे पहले कि कोई आ जाए। तो आप हैं? फरमाइए, खैरियत तो है? खैरियत कहाँ है जी, उस दिन एक लड़की की वजह से आप मुसीबत फंस गए थे, आज हम यहाँ। कोई औरत लड़की को लेकर तो नहीं आई? जी नहीं, इस वक्त तो यहाँ यही पेशेंट है। समझ में नहीं आता, जमीन निकल गई कि आसमान खा गया हम। अच्छा जी, मेहरबानी। यहाँ तो कोई नहीं हुआ है? सर उधर ही आए थे। अब बकवास नहीं कर रहा है, वो जुल देकर निकल गए, तुम कहते यहाँ आए हैं। अच्छा लाए। ये पुलिस किस लिए आई थी काका पुत्र? गलती से आ गई थी, किसी की तलाश में। वैसे तो खैर खैरियत है ना? जी बिल्कुल खैरियत है, आप कैसे आए? पुत्र जी मैं जरा पिंड जा रहा हूँ, दो कु दिनों तक आऊंगा, हो सकता है चार दिन भी लग जाए। सुबह शाम तो दावते होंगी मेरी, आखिर नपेड़नी भी तो है ना। जी बेहतर। रजिया आंखें खोलो। रजिया चाचा, चाचा आसिम, चाचा कहाँ है? चाचा, चाचा भी तुम्हारे साथ? वो तो देख भी नहीं सकता, वो लोग। चाचा होश करो, होश करो रजिया, हम चाचे को तलाश कर लेंगे। अगर दंद गया है तो स्वाद क्या, अखियां गई है तो जान क्या। बापे और नजर तुमको आता नहीं आया और कुड़ी लपड़े आ गए उठाने। इसीलिए तो आया हूँ सरकार, आंखें भी आपके पास हैं और इख्तियार भी। वह सद के जाऊंगा बाबा तेरी जांच पड़ताल के, काफी इंटेलिजेंट लग जाओ। अच्छा ये बताओ कि काकी लुंगड़ी थी या 17 बरस की थी? ऐशा वशे। वो बाबा तुमने तो काकी काकी कह के मुझको भी पलेखे में डाल दिया था। तो साहब बात ये है कि गांव में दादी नानी को भी काकी कहते हैं, मेरी दादी को ना अब तक कुछ नहीं कहते। बैठते नहीं के बटा अफसर इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, तुम बीच में मदाखलत क्यों कर रहे हो? उधर जाकर टेंशन होकर बैठ जाओ। हाँ जी बाबा जी, नाव क्या बताया था? रजिया बेगम। रजिया बेगम दुख्तर? अल्लाह बख्श। सकना नवा पिंड चक 44। सकना नवा पिंड चक 44 44 होता हूँ। हाँ लो बाबा जी, अल्लाह की मेहर से रबट तो हो गई है दर्ज, आप तसल्ला रखें। आप चाहे तो मिल भी सकती है। बाबा बैज मात पास हो,
ड्रग डबलदारों को मजाक नहीं मैं आई समझ। बेटी का धन है पराया शहर है। ये आपकी बेटी भी गुम हुई मेरी झीखड़ी क्या है। हम बहुत जल्द आपकी धीरानी को तलाश कर लेंगे। आप जरा फेरे टूरे रखे। वालेकुम सलाम। बेटी वो काका सिपाही आधा दिन आप वो बच रहा बाबा जी को बाहर छोड़ क्या जान मैं कभी कुछ सवाल भी खाई। हेलो ये बाबा कौन था गुरमदार बेचारे पिंडू है सर जी। अब वो तो मुझे भी नजर आता है सर जी। नमाना अपनी आंखें बुढ़वाने के लिए आया था जी और अपनी बेटी को आ बैठा। बेटी चाचा रिश्ते नाते तो खुदा की तरफ से होते हैं बहन। हो हाय तो फिर मंगनी की तारीख दे दो बात तो पक्की हो जाएगी। बात पक्की ही समझो पर मंगनी अभी नहीं। बात दरअसल ये है खाला जान कि अम्बरीन की पढ़ाई का आखिरी साल है। हो हाय तो हम पढ़ने से कब रोक रहे हैं बेटा। दरअसल खाला जान हम चाहते हैं कि MBBS के इम्तहान से पहले हल्ला गुल्ला ना हो वो डिस्टर्ब होगी और फिर साल तो छुट्टियों में गुजर जाएगा बहन। अच्छा तो जैसी आपकी मर्जी बहन मुझे इजाजत दो। खुदा हाफिज। आइए बहन। वो बच रहे हो मैं बचपन में बड़ा खूबसूरत होता था। हाँ जी वो यकीन कर लो मैं होता था। लो जनाब मैंने बचपन के दिनों में रात के टाइम अंधेरे में एक चोर पकड़ लिया। अब अंधेरे में मुझको समझ ना आए कि चोर शुरू किधर से होता है और मुक्ता किधर है। मैंने दिमाग पर जोर देकर माचिस पकड़ी और चोर को देखकर कहा चन्माई जरा तीली बाल के अपना इंट्रोडक्शन तो करवा। अस्सलामुअलैकुम सर। वालेकुम सलाम। वो काटा साहब वो एटी देखते लिए सैलान आया सिर के सामने बैठ जाते हो फ्री होकर पलट के बैठ। वो बैठो बैठो चन्माई बुलुंगड़िया बैठ जा। बच्चे वैसे तो मेरा ये लंच का टाइम है मगर तुम दोनों मुझको शक्ल से बड़े मायूस नजर आते हो तो हुआ क्या है। मेरा चाचा गांव से आंखों के इलाज के लिए आया था सर। और किसे नीम हकीम के अड़के चढ़ गया बैल। नहीं सर वो तो स्टेशन पर ही बिछड़ गया था। कई दिन से तलाश कर रहा हूँ। अच्छा बाबा जी का नाम क्या है और कौन से पिंड से तशरीफ लाए थे। नवा पिंड चक 44 और अला बख्श नाम था। नवा पिंड चक्की पिताली अलग इस नाव का एक बाबा मेरे पास आया तो था। आया था क्या है मेरा चाचा। तुम्हारा भी चाचा था तो बच रहा। आई वॉन्ट टू नो योर अलूदन बा। मैं डॉक्टर आसिम हूँ जनाब। अच्छा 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 माशाल्लाह बड़ी निकी उम्र डॉक्टर बन गए हो चंद माई। मैं भी अपने शाह मोहम्मद को डॉक्टर ही बनाऊंगा। तुम्हारा भतीजा है ना वो। जी जी फिर कब तक उम्मीद रखे। वो बच रहा मैं अभी अभी एक ऐसा ऑर्डर जारी करने वाला हूँ। मेरी ये सारी की सारी फोर्स जाएगी और जाकर सारे शहर के बाबे काबू करके ले आए। तुम आना और आके अपना बाबा पहचान के लाएंगे। सच की जंग मेरी तरफ से एक के दो बाबे नहीं है। हेलो नंबर तो यही है। तुम्हें गलतफहमी हुई है बेटे यहां कोई अम्बरीन नहीं रहती। अगर इसी तरह फोन आते रहे तो मैं नदामत से मर जाऊं। नंबर कहां से लिए। अम्मी आप भी मुझे पे शक करती हैं। जिसकी चोरी होती है वो सब पर शक करते हैं। क्या बात है अम्रीन। कॉलेज आते जाते लड़के तंग करते हैं टेलीफोन भी आने लगे। एक ही सांस में खून खुला दिया है मेरा। तहमल और सोच की जरूरत है। राख भी हो तो इस खबर से चिंगारी बन जाती है। मैं तो फिर बेटी का बाप हूं। क्या हुआ बाजान। मालिक बेटे
कल से तुम खुद अपनी बहन को कॉलेज छोड़कर आया करोगे। मैं समझ गया अबू, बिल्कुल समझ गया। एक सौ कवंजा सर जी करमदाद, मेरा पास चले तो 302 लगवा दो, मोटरसाइकिलों की रेसें लगा दे और तो उसे पंप सीट दे। सर जी हम तो सिर्फ रेस लगा रहे हैं। अब तू आगे से उसका लान की कंधा है। मैं मुंह साफ कह देता इनको खड़ा रखो, सबकी जुर्म है, कोई सवारी नहीं करेगी, समझे? ओके सर जी। मुझको तो तुम्हारी एक मुद्दत से अडीर थी, पुत्र किसके हो? मेरा नाम शौकत है, मैं शादम खान का बेटा हूं। कौन से शादम खान? वो चक जुमरे वाले जी। तो बच गया, तुमने मुझको पहले क्यों नहीं बताया? अपने बेटियों को तुम गुनाहगार करते हो, ये तो बेटो मेरा बेटा बेटा जन्म में बेटो, ऐसे तो नहीं करते ना। मुझे ये बताओ कि दोनों मेरे बिचुंगड़े बोतल पियेंगे, चाय पियेंगे, कांगे पियेंगे, क्या पियेंगे? कोई खातिर निर्धारित मछली? सर खातिर तो हो गई यार, मेरा हाथ टूट क्यों नहीं जा? अच्छा आप तकल्लुफ ना करें, बस अब हमें जाने ही दें। ना नहीं नहीं, मैं नहीं जाने दूंगा। मैं तो ये बताओ कि तुम बीबियों के पर्स क्यों खोते हो? ये गलत है जनाब, मैंने पर्स नहीं छीना था, मैंने तो सिर्फ दुपट्टा छीना था। वो लाल की कतार, काश तूने बटवा छीन लिया होता। वो किसी की धी जाने का दुपट्टा छीनते हुए वो तुझको आया ना आई। माफ कर दे सर, आइंदा ऐसा नहीं होगा। वो तुमने तो मेरे कलेजे को आँच डाल दिया था। याद रखो, अगर आइंदा ऐसी हरकत की तो हवा लाट में बंद करके तो ब्रोश कर दूंगा। दूर रह जा मेरी नजरों के सामने से। जोई साहेब, दूर रह जा। लड़का क्यों आया था? शिराज के बुजुंगड़े थे सर जी, मोटरसाइकिलों पर कर कुत्त बुखा दिया है। एक तो शादम खान साहब का पुत्र था और दूसरा उसका बेटी था जी। कोई जुर्म तो नहीं किया? अलग जब जुर्म करते तो सीधा हवा लाट में बंद न कर देता। आखिर करमदाद का इंसाफ पूरे शहर में मशहूर है जी। आयो और बोल दे क्यों है तुम? क्या हुआ, क्यों चिल्ला रहे हो रात को? अमर बोलो बीच में, बात कर दे तो मुझे। आवारा है, चोर है, उचक्का है, क्यों बुरा सलूक करते हो? बाप बेटे की गुफ्तगू को बुरा सलूक कहती हो तुम? बाप बेटे की गुफ्तगू नहीं है ये, थानेदार और मुजरिम की लगती है। मुजरिम ही तो है ये। मत बनाओ घर को थाना, तुम बाप हो, चोर हो, इस घर के सरबराह हो। बाप हूँ, इसीलिए तो पड़ताल कर रहा हूँ मैं। किसका है बेटे? मुझसे पूछो किसका है ये? मुझे तो रास्ते में पड़ा मिला था। अब बकवास नहीं करो तुम। मिल भी सकता है, इसे पहले भी मिला है, ये लॉकेट तो मेरा हुआ। जाओ बेटे, तुम जाके आराम करो। आइंदा जेवरात ही की चमक तो दिखाएगा तुम्हें। उस तारीकी तक तुम्हारी निगाह नहीं पहुंचेगी जो इसके पीछे है। और तुम माँ नहीं दुश्मन हो इसकी। तुम जैसी माए ना एक दिन अंधेरे कमरों में छुप छुप कर रोती है बात। कभी कभार तो घर आते हो बेटे, झगड़ा अच्छी बात नहीं। इकलौते बेटे थे, आमना सामना होते ही भड़क उठते हैं, असियत देते हैं उसे। वो सिर्फ तुम्हारा बेटा ही नहीं, मेरा पोता भी है। परसों सजदों में गिड़गिड़ाया था, रोया था, तब पैदा हुआ था। ये देख लेना, तो बहुत अजीज है मुझे। अजीज तो मुझे भी है मियां जी, मगर बिगड़ रहा है। क्यों बिगड़ रहा है?
तुमने रिस्क के हलाल से परवरिश की है ना? कोशिश तो बहुत करता हूँ मियाँ जी, पर थोड़ा बहुत हो जाता है। थोड़ा बहुत? गंदगी की एक छींट दूध की भरी कड़ाही को नापाक कर सकती है तो थोड़ा बहुत क्या? टायर पंक्चर हो गया था इसलिए देर हो गई। अच्छा भैया, ऐसी वैसी बात तो नहीं ना आज? नहीं भैया। अच्छा ठीक है। ये वही लड़के हैं ना? हाँ भैया। उतरो। तुम्हें इसके भाई हो? हाँ। ये टेलीफोन पर तुम्हें गालियां देते हो बच्चे? ज्यादा बकवास करने की जरूरत नहीं। ये क्या कह रहा है? बकवास का बच्चा। के लिए मेरे भाई को माफ कर दो, मुझे माफ कर दो। चल बच्चे, तेरे इस खूबसूरत बहन के सदके तुझे माफ करता हूँ। आइंदा इसे लेने मत आना, ये हमारी ड्यूटी हम खुद छोड़ाया करेंगे, है ना? Shut up! ओ चलो। Idiot! Nonsense! क्यों लड़ने मरने की बात करते हो? जान अजीज नहीं है तुम्हें? एक बेबस बहन का भाई हो पाची, भाई की गैरत ही बहनों के लिए पनाह होती है। भाई हो तो बेटे भी हो, और ये मत भूलो मैं माँ हूँ। पराई औरत की इज्जत बचाते हुए लोग जान दे देते हैं, ये तो मेरी बहन है। हेलो हेलो के बाप, बाहर निकालो अमरीन को। कौन हो तुम? जिसे तुम्हारे बेटे ने गाली दी है, और मैं गाली का बदला लेना जानता हूँ बुढ़े। गाली? गाली बेमानी शह है बेटे। ज्यादा तकरीब मत करो, हम बदला जरूर लेंगे। बदला लेने से माफ कर देना ज्यादा बेहतर है। मैं तुमसे माफी मांगता हूँ। बुजदिल अपनी लाश उठाने से पहले ही भाग गए। मैं तो तुझे जोश दिलवाते हैं, लड़ना चाहते हैं। शराफत को बुजदिली समझ लेते हैं लोग। आप टेलीफोन ही कटवा दीजिए। फोन तो कट जाएगा, मगर मगर क्या? कल से तुम कॉलेज नहीं जाओगी। जितना नसीब में था पढ़ लिया, लेकिन अब अजी इसका फाइनल ईयर है, इसलिए डॉक्टर बनना है। डॉक्टर बनाऊं या इज्जत बचाऊं? इज्जत बचा लेना ही सब कुछ है बेटे। अफजाल के घर वालों से कहो कि हमें यह रिश्ता मंजूर है, बेशक कल ही निकाह के लिए आ जाए।
रहा है जी। सर जी जरा मेरी बात तो सुनना। क्यों आई है यहाँ? अजी ये रजिया है, चाची अलबख्श की बेटी। ये होटल है या अस्पताल? क्यों ठहराया ऐसे यहाँ? अबा जी ये गांव की इज्जत खराब करके मेरे सिर में सोहा डालने आई है। जितनी जल्दी हो सके इसे यहाँ से भेज दो। ये चाची अलबख्श के साथ आई, उसकी आंखें बनवा ले। क्या रिश्ता है तेरा इसके साथ? बचपन से ये मेरी मंगेतर है। डॉक्टर साहब, जिस्म का जो हिस्सा गल जाए उसे काट कर फेंक दिया जाता है, यही कहा था ना आपने मुझे? लेकिन दिल काट कर नहीं फेंका जा सकता, आदमी लाश रह जाता है। अच्छा जी, मैं चार दिनों के लिए बाहर क्या गया, नौबत यहाँ तक आ गई। आज शाम तक उसे गाड़ी चढ़ा दो तो बेहतर है, वरना मैं खुद उसे निकाल दूंगा। इसका मतलब है कि आप मुझे भी निकाल देंगे? ओए ओए बेवकूफ मत बनो। मैं हर वो आंख फोड़ दिया करता हूँ जो मेरे माजी में झांके। मगर आप माजी से इतने खौफजदा क्यों? मैं माजी का हर नक्श, हर सबूत, हर तस्वीर मिटा देना चाहता हूँ, चाहे वो तुम्हारी मोहब्बत ही क्यों ना हो। ये मेरा फैसला है। मैं पूछता हूं अलाबख्श, क्या जरूरत थी तुझे पिंड छोड़कर शहर आने की? आंखें लेने आया था, बेटी गंवा बैठा। आसिम बेटे, तू उसे तलाश कर दे, मैंने कई बार शहर में उसकी पुकार सुनी है। तेरे कन बजने लगे हैं हमका, चोट का असर है तुझे। तू भी ठीक कहता है, जवान बेटी के बिछड़ने का दर्द तो कोई दर्दमंद ही समझेगा, तू नहीं। आसिम पुत्र, तू ही बता मैं क्या करूं, कहां जाऊं? छेती छेती ठीक हो और पिंड की गड्डी चढ़ जा। बस कीजिए अबाजी। चाचा जी, रजिया यहां आई थी। ओयो फिर आ जाएगी, जैसे गई है वैसे फिर आ भी सकती है। रजिया यहां आई थी? आसिम पुत्र आई तो थी, पर जमाने ने उसे टिकने ना दी। मैं समझ गया फखरुद्दीन, काश तेरी कोई बेटी होती, काश तू किसी जवान बेटी का बाप होता तो मैं पूछता तुझसे, तू तुझसे उसकी हिफाजत न हो सकी। मैंने रोका था उसे, वो खुद न टिकी। बस कीजिए अब्बा जी, खुदा के लिए कुछ तो ख्याल कीजिए। सर आपका टेलीफोन। कुदरत ने रसिया को अगर तेरी दहलीज पर फेंक ही दिया था तो तूने उसे भेड़ियों के जंगल में धकेल दिया। पग बदली थी तूने मेरे साथ, यारी थी हम दोनों की, रसिया तेरी होने वाली बहू थी, इज्जत थी तेरी। कौन सी इज्जत और कहां की यारी? तो जैसे बेकारी की बेटी, फखरुद्दीन के घर के नौकरानी बनने के भी काबिल नहीं। मैं यहाँ इज्जतदार हूँ, तेरी तरह नहीं। फखरुद्दीन, ये क्या कह दिया तूने? मेरी लाश को बेकफन कर दिया। रजिया बेगम वल्द अलबख्श, उम्र 17 साल, रंग गोरा, अंक नीले। मजकूरा लड़की के वालिद का एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया है। अगर किस हिसाब को नजर आए तो दर्ज जायल पते पर बिछा कर मुबलक 10,000 रुपया और किराया आमद रफ्त। हमको किसने बुलाया है? वो जाके काम कर। 10,000 रुपया अनाम।
रजिया वल्ड अलाबख। परेशान होना छोड़ दो पुत्र जी और पिछली सब बातों को भूल जाओ। बात करता बड़ा क्या रहा साहब जी, आपको अंदाजा नहीं हो सकता कि आपने कितना बड़ा जुल्म किया। जुल्म तो तुझ पर होने वाला था, मैंने बचा लिया तुझे। जिंदगी छीन कर सिसकियां डाल दी है मेरी झोली में, अब भी कहते हैं कि परेशान होना छोड़ दो। गरीब फकीर कमी की कुड़ी के लिए मुझसे औखा बोलता है पागल खाना। आपके पास चार पैसे के आ गए कि दूसरे कमी फकीर हो गए। ये रुपया या जायदाद या बंगले अगर आ सकते हैं तो जा भी सकते। ओए ओए, यही तो चाल थी अलाबख्श की, रजिया के जरिए इन सब पर कब्जा करना चाहता था वो। रजिया मेरा ख्वाब थी अब्बा जी, और ये ख्वाब आप ही ने मुझे बचपन से दिखाया था। आपने मुझसे मेरा ख्वाब ही नहीं, रजिया से बाप का साया भी छीन लिया है। खुदा जाने वो किस हाल में होगी। ये तो शक्ल से ही मुल्जमान की साथी लगती है सर। अरमदास, यस सर, हैंडल करो इसे, ये जरूर घर से भागी हुई नजर आती है। ओके सर जी, वो बलूंगड़ी है, बैठो बैठो बैठी है। मुझको एक बात तो बताओ, ये घर से भागना कोई अच्छी बात है? मेरा कोई घर नहीं है, कोई घर नहीं है मेरा। मगर वो डॉक्टर ने माना तो तुमको लपता फिरता है। उस बेचारे ने तो तुम्हारी तलाश में 10,000 रुपए का अनामी इश्तिहार भी अखबार में छुपवा दिया है। नहीं, वो मेरा कुछ नहीं लगता, कुछ नहीं लगता मेरा। मैं तो अपने चाचे की आंखें बनवाने आई थी, वो भी मुझे गवाच गया है। तुम बाबे अलाबख्श की बेटी हो? आप मेरे चाचे को जानते हैं? पर तुम्हारे चाचा तो, पर नहीं, तुम ऐसा करो, कैसे करो, मैं तुमको तारे लमान भिजवा दूं। नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ। मुझे मेरे चाचे के पास ले जाओ, मुझे मेरे चाचा न मिला तो मैं मर जाऊंगी। ना पुत्र ना, ये दुनिया तो दुखों का घर है, तुम मेरे साथ मेरे घर चलोगे? मेरी देवी तुम्हारे जितनी है, मैं यही समझूंगा कि अल्लाह पाक ने मुझको एक और अस्करी दे दिया है। रामदाल, तो तुम अभी तक घर नहीं गया है? ये लड़की कौन है? लबारिस है सर। कोई मुसीबत ना खड़ी कर लेना, जिसकी है उसको वापस कर गया हो। इस बेचारी का तो कोई भी नहीं है, मैंने इसको अपनी बेटी बना लिया है। कोई अदालती बयान करवाया? ये सवेरे करवा लूंगा। ये कोई नया पुराना पड़ गया ना तो खुद ही निमड़ना बस। पहले ही मुश्किल से गुजारा होता था, उस पर नई मुसीबत ले आए हो तुम। ये लोके, जिस अल्लाह पाक ने इस निमाने को पैदा किया है वो इसके हिस्से का भी दाना ढूंढ कर दे देगा। पराई और जवान लड़की की हिफाजत करना कोई आसान काम नहीं है। अल्लाह हिफाजत करने वाला? मैं कुछ नहीं जानती, जिनकी है उनके हवाले करके आओ इसे। बलिया लोके, तू समझती नहीं है, इस निमाने का तो कोई भी नहीं है, एक अन्ना प्यो था, वो भी एक्सीडेंट में मर गया है। मेरा चाचा जिंदा है, मुझको कसम है शाह मोहम्मद की, अगर आज से मेरी एक आंख अजगरी है तो सच्ची जान बच गया, मेरी दूसरी आंख तू है। यार तुम तो मुझको काली टाली के बने हुए लगते हो, वह तुम्हारी क्या फरमाइश करूं मैं? और जो कुछ भी चोरी साहब, अल्लाह का बंदा। अच्छा, वह अल्लाह के बंदे बचरे भजे जा, और एक बंद मखने और एक आधा किलो दूध पत्ती तेज होके लेके आ अपने साहब। बचोने खुदा का वास्ता बचड़े साबुन लगा के हाथ धो लेना। शाबाश करमदाद, इधर भी आ जाओ। मैं आया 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 आ गया। अच्छा बारम, काम ज्यादा जाना भी है मुझे। मैं सर, माशाल्लाह माशाल्लाह, ऐसा स्मार्ट बंदा तो किसे किसे नसीब वाले से कहीं कोई नसीब होता है। जानते हैं कि बचड़िया बचाओ। थैंक यू। या अल्लाह अपना करम कर। मियां खान जी,
میں نے آپ سے پہلے بھی دست بدست گزارش کی تھی کہ صبح کے ناشتے میں مٹر پلاؤ اور دوپہر کو چکن بروسٹ سے کچھ دنوں کے لیے ناراضگی اختیار کرنے پر آپ تو بادشاہ بندے ہیں صلح صفائی والے جی. کچھ تو فرق پڑا ہوگا سر جی. کٹھی پانی جی گوبھی رکھے بعد کے مجھ کو شرمندہ کر رہی ہے, یہ فرق پڑا. ٹھیک. او گرم داد ادھر آنا ذرا. حاضر حاضر ہوا سر جی, حاضر ہو گیا جی. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. سر جی آپ کو مبارک ہو جی. اب بیٹا نہ چلا گیا نا سر جی. جس بندے نے کھانا پینا سونا جاگنا ترک ترکا کر کے رکھا ہو اس کو کچھ نہ کچھ تو فرق پڑنا ہے نا جی. وہ کتنا فرق کتنا پڑا ہے سر جی؟ ایک کٹھے ڈوڑ مہینے میں آج انچی کا فرق پڑ گیا ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مین تو ہو تو ایسے ہو. پر سر جی ایک بات ہے جی. کیا سر جی؟ کہیں آپ کے بیٹے اور ڈھیلی نہ ہو جائے گی. نہ ہم سے پوچھا نہ مشورہ لیا, لڑکی کو کالج سے اٹھا لیا, یہ کوئی مذاق ہے؟ وہ کہتے ہیں کوئی مجبوری ہے. ہم نے یہ رشتہ ہی اس لیے کیا تھا کہ لڑکی ڈاکٹر بنے, باہر جائے گی, 40-45 ہزار روپیہ مہینہ کمائے گی. مجھے تو کچھ تال میں کالا نظر آتا ہے, ضرور کوئی چکر ہے. چکر؟ چکر کیا ہو سکتا ہے؟ تم سمجھتے کیوں نہیں, لڑکی بدنام ہوگی, کچھ چھپانا چاہتے ہیں. آج پتا چلا ہے تمہیں, تم سے پوچھ گچھ نہ ہوئی. تم سب کچھ میرے اوپر ہی ڈال دیا کرو, تمہارا بھی تو کچھ فرض ہے پوچھنا پڑتال کرنا. اچھا کوئی بات نہیں, میرا نام بھی راجہ شیر جنگ ہے. آج ہی افضال کو لکھتا ہوں کہ فوراً امبرین کو طلاق دے دے. سے پیاری امبرین, تمہیں پا کر اپنی قسمت پر جتنا ناز کروں کم ہے. کیسا انوکھا اتفاق ہے کہ شادی کے فوراً بعد مجھے تم سے جدا ہونا پڑا. لندن خوبصورتیوں کا شہر ہے مگر تمہارے بغیر ویران لگتا ہے. میں بہت جلد آ کر تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ لے جاؤں گا. Thank you.
भाई मैं तो एक मरीज के लिए दवाएं लेकर जा रहा था पैरल, चलो इस नासूर को भी थाने ले। नहीं नहीं नीचे उतरो। लेकिन तुम मुझे यहाँ क्यों लाए हो? तुम्हें तुम्हारी रकम दिलवाने। अगर तुमने शोर मचाया तो तुम्हारी चीख की आवाज इस गोली की आवाज में दब जाएगी। बच्चे मैं तीन तक गिनूंगा और तुमने दौड़ लगानी है। एक नहीं दो नहीं तीन नहीं। जानने वाला है। यस बॉस। जी जान से मार खाई है इसने। शमशेर हमेशा उस शख्स का कदरदान है जो दिल वाला है, जिगरे वाला है। नौकरी करेगा? हाँ साहब जी, शहर आके मैंने गाड़ी चलाने भी सीख ली आली जा। ठीक है। चोर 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 चोरी साहब चोरी इधर आ गया। बेरंग पत्थर है तू, तराशने के बाद हीरा बन जाएगा। ले जाओ इसे। और लिबास के साथ साथ इसका जहन भी बदल दो। तीन को तलाकनामा भेजने के लिए कहा था और तुम खुद किराया खर्च करके चले आए। ये कहाँ की शराफत और ये कहाँ की शराफत है कि आप मुझे अम्बरीन को तलाक देने के लिए मजबूर कर रहे हैं? तेरी भलाई के लिए ये बेहतर है। क्या बेहतर है क्या नहीं मैं जानता हूँ। महज इसलिए कि वो डॉक्टर नहीं बन सकी उसे तलाक दे दूं? बेटे अगर वो डॉक्टर बन जाती तो तुम्हारे साथ बाहर जाकर लाखों कमाती। लाखों ही तो कमा के लाया हूं, वो कम है? हमारे फैसले के बाद जबान बंद रखो। हाँ है, तुमने खुद ही तो कहा था कि शादी होगी। आप ही की तो पसंद से की है, मगर अब आप उसके दुख में शरीक होने की बजाय उसे अजियत के सहरा में फेंक देना चाहते हैं। तो तुम राजा शेर जंग जिद्दी के सामने जिद पर उतर आए? जिद नहीं, दलील है। वो मेरी इज्जत है, गैरत है, मेरी जिम्मेदारी है। उसकी तालीम, उसका सुकून, उसका घर, सबका तहफ्फुज मुझे करना है। मुझे बाहर निकलो। क्यों जी? अरे क्यों जी के बच्चे बाहर निकल। क्या बात है भाई साहब, क्या बात है, क्यों झगड़ रहे हो, क्या बात है? ये कमीना वैसी आदमी मेरे निके मसूम भाई को गाड़ी के ऊपर कुछ नहीं आ गया और ना सड़क पर पड़ी हुई है।
नहीं नहीं जी नहीं, मैंने कोई लाश नहीं देखी जी, कि क्या कर रहे हैं आप, क्या कर रहे हैं? एक को भाई था, मैं दूसरा भाई कहां से लाऊंगा, और मेरा तो अब्बा भी फौत हो चुका है। नहीं जी नहीं, मैं तो मुल्तान रोड से आ रहा हूँ, आप कैसी बात कर रहे हैं, मैंने कोई लाश नहीं देखी। हम रावी के पुल से तुम्हारा पीछा कर रहे हैं, लाओ चाबी दो। नहीं मैं चाबी नहीं दूंगा, मेरा मालिक मुझे नौकरी से निकाल देगा, क्या कर रहे हैं आप? मैं चाबी नहीं दूंगा, बचाओ, चलो मुझे बचाओ। क्या बात? पता नहीं जी, कोई गाड़ी का चक्कर लगता है। एल एच एल 31-56। पिछली वारदात थी, दिन दहाड़े चोरियां होने लगी, डाके पड़ने लगे, भाई ये तमाशा नहीं देख सकता। बोलो बोलो। मामूली मामूली वारदात है सर, होती रहती है। मत तराशो कोई बहाना, तुम्हारे पास पिस्तौल था, सवारी थी, और फिर वर्दी में तुम। सर प्लग में कचरा आ गया था। कचरा प्लग में नहीं, तुम्हारे जेन में, तुम्हारे जमीर में, तुम्हारी जुर्रत में। जरूर मर गए सर। एक कत्ल और हो गया, एक बेगुनाह और मारा गया, कलंक का टीका है, बदनामी है हमारी। क्या ये उस बेगुनाह का फंसता कि वो मुजरिमों को रोके और जान दे? बगैर हथियार उसे पीछा नहीं करना चाहिए था सर। हिम्मत और हथियार में फर्क है जाफर हुसैन। मैंने नंबर नोट कर लिया सर, मुझे नंबर नहीं मुजरिम चाहिए, मुजरिम। अच्छे घरों के बिगड़े हुए बचे हैं सर। अच्छे घरों के तो क्या हुआ, उन्हें खुली छुट्टी दे दी जाए। मैंने कांस्टेबल आम की ड्यूटी लगा दिया कि सफेद कपड़ों में कैश करें। सफेद कपड़ों में जाए या सियाह कपड़ों में, मुझे 8-7 बजे तक हर सूरत में मुजरिम चाहिए। ओके ओके सर। हेलो हेलो, ओवर हेड ब्रिज ओवर। ओके सर। सुख नाला ब्रिज बात ओवर सर। सिरे तो मिल गया है। नंबर तो यही था ना? एग्जैक्टली सर। शुक्र करो तुम्हारी जान पाई गई। अब जाओ फौरन मुल्तान को पकड़ के लाओ। राइट सर। आमिर खान। यस सर। बड़े साहब ने याद रखा है सर जी। अच्छा। हाँ सर। क्या प्रोग्रेस? 6 तो बज चुका है। जी सर। तुमने तो कहा था 7 नहीं बजने दूंगा। तेरा मिल गया है सर, पार्टी छापे के लिए जा चुकी है। 7 बजे से पहले पहले मुल्जम आपके कदमों में होगा। अब वक्त क्या तुम्हारी घड़ी में? सर जी 7:16 बाकी है। और महमूद आए ना? महमूद तो फौरन मुझे खबर करो। या अल्लाह ये पहाड़ा छेती निपट जाए। उधम मचा रखा पूरे शहर में सर जी। ठीक है ठीक है सर जी, आज तो 7 नंबर से लेके 17 नंबर तक के लित्रों की ईद हो जाए। मैं बेगुनाह हूँ सर। तुम कातिल हो, कत्ल करते हो, डाके डालते हो और अपने आप को बेगुनाह कहते हो। डुगड़े हो, आज तक तुम्हारे क्रीम रोल बनेंगे। काश काश ये 1 घंटा पहले मुझे मिल जाते, मैं इन लोगों का सिरमा बना देता।
پہلے شک تھا تم پر. میں تو شوکت سے ملنے گیا. مجھے تو خواہ مخواہ. یہ مت سمجھنا ہے کہ باپ کی چھتری تمہیں ڈھانپ لے گی. کوئی رشتہ نہیں ہے میرا تمہارے ساتھ. میں بے گناہ ہوں. I'm sorry سر, مجھے علم نہیں تھا. اچھا ہوا تمہیں علم ہو گیا. سب غور سے سن لو, یہ میرا بیٹا ہے. چھت کے جاؤں گا بچڑیا, جنم مجھ کو پہلے بتانا سے بیٹھو بیٹھو. بکواس نہیں کرا تم, یہ مجرم ہے. مجرم سے میرا کوئی بات نہیں. بات آپ جائیں سر, ہم تحقیق کر لیں گے. برامد ہونے والی موٹر سائیکل قتل جیسے سنگین جرم میں ملوث ہے, اور مجھے یقین ہے کہ تم برابر کے شریک ہو. سر آپ ہماری بات تو سنیں سر. بکواس کی تو پیس کے رکھ دوں گا الو کا پتر. سر جی سات بج گئے جناب, لے چلو ان کو. ڈاکے میں استعمال ہونے والی موٹر سائیکل تمہاری تھی؟ ہر چیز میری ہے سر, مگر میں بے قصور ہوں. یہ موٹر سائیکل پرسوں چوری ہو گئی تھی. کیا ثبوت ہے تمہارے پاس؟ جنوبی تھانے میں پرسوں سے رپورٹ درج ہے. جنوبی تھانے سے پتا کرو پرسوں کی تاریخ میں کسی موٹر سائیکل کی چوری کی رپورٹ درج ہوئی ہے. عورتوں کی بے حرمتی, لوٹ مار, ڈاکے اور اب قتل. قانون کی آنکھوں میں تم لوگ اب تک دھول جھونکتے رہے ہو, مگر آج کا دن تمہاری بدبختی کا دن ہے. سزا تمہارا مقدر. نمبر بنانے کے چکر میں نا چھ پتنگ مار دیا. یہ ایفیشنسی ہے تمہاری؟ تم پر بھی نا میاں خان کا اثر ہوتا جا رہا ہے. سب کچھ برباد کر کے رکھ گیا, ایک دم زیرو. دیکھو نوکری کرنی ہے نا تو بندے کے پتر بن کے کرو. بس چودھری جعفر حسین, اگر تمہیں نالا کہتے ہیں تو بالکل ٹھیک کہتے ہیں. اگر تم نے کبھی دل و جان سے تفتیش کی ہو تو تمہیں معلوم ہو کہ ٹھیک ہے سر. کبا بیکار آدمی بڑے بھی. اب تم کیا سنوٹے سنتے ہو رہے ہو؟ روٹ مارنے کے ساتھ کچھ اور بھی سیکھا تم نے؟ بڑے ہو رہے تھے. تو کہتا ہے کہ تجھ کو ابھی ابھی سسپینڈ کرانے کی چٹھی ایشو کروا دوں. ٹھیک ہے, سونا ہے ہو بہو میری تصویر ہے, اور کیا چاہیے آپ کو؟ ماشاءاللہ سارے ویڑے میں چالن ہو گیا. بیٹی بڑے جوڑے کا ناپ لو. تم اندر چلو. بہن جی یہ اصغری نہیں ہے. اصغری نہیں تو نہ صحیح, نام کا ہم نے کیا کرنا ہے؟ مگر بہن جی بات تو اصغری کی ہوئی تھی. ماسی دارا نے تو ہمیں اسی کا حلیہ بتایا تھا. لیکن یہ ہماری بیٹی نہیں ہے. بہن کرنا ہے تو اسی کا کرو, ورنہ ہماری طرف سے جواب سمجھو. چلو بیٹی. بہن جی بی بی بہن وفا بابا چونگڑیا میری بات تو سن لو بچیا. اور لالا کہہ رہا گھر میں بال دوسروں کی اولاد ہیں. دوسروں کی کیوں؟ ریزی ابھی میری بیٹی ہے, آخر اس کی شادی بھی ہم ہی نے کرنی ہے. اب پڑ گئی کلیجے میں ٹھنڈ, ذرا ابال لایا تجھے. سگی بیٹی کو دھتکار کے چلی گئی ہیں. فکر نہ کر بھلی لوکے, اللہ اچھی کرے گا. ماشاءاللہ سارے ویڑے میں چاولن ہو گیا. بیٹی بڑے جوڑے کا ناپ لو. میں تجھے اپنے ساتھ شہر لے جاؤں گا. کہاں؟ جس دن میری گاڑی سجرے پھولوں سے لدی ہوگی.
मस्त मलंग चक्की ताई दादा दिल तंग चक्की ताई मस्त मलंग चक्की ताई दादा दिल तंग चक्की ताई तेजा दीदार सुन यार मेरी तोबा तोबा तेजा दीदार सुन यार मेरी तोबा तोबा मस्त मलंग चक्की ताई मलंग चक्की ताई दादा दिल तंग चक्की ताई मस्त मलंग चक्की ताई दादा दिल तंग चक्की ताई तेजा दीदार सुन यार मेरी तोबा तोबा तेजा दीदार सुन यार मेरी तोबा तोबा मस्त मलंग चक्की ताई मलंग चक्की ताई दादा दिल तंग चक्की ताई मस्त मलंग चक्की ताई दादा दिल तंग चक्की ताई तेजा दीदार सुन यार मेरी तोबा तोबा तेजा दीदार सुन यार मेरी तोबा तोबा मस्त मलंग चक्की ताई मलंग चक्की ताई दादा दिल तंग चक्की ताई मस्त मलंग चक्की ताई दादा दिल तंग चक्की ताई तेजा दीदार सुन यार मेरी तोबा तोबा तेजा दीदार सुन यार मेरी तोबा तोबा मस्त मलंग चक्की ताई के बाप घर आया सलाम न दुआ कहाँ रहता है माँ बाप घर कुछ याद नहीं आता तुझे
हर शख्स को अपनी जन्नत बनाने का हक हासिल है। बेटे की जन्नत तो माँ के कदमों में होती है। माँ है मगर ममता नहीं। बाप है मगर शफकत नहीं। घर है मगर सुकून नहीं। क्या करूं मैं यहां आकर? तेरा बाप भी तुझसे उतना ही दुखी है। मेरे घर का दरवाजा इसके लिए फिर खोल दिया तुमने? दरवाजा भी इसका है, दीवार है। ये इस घर का मालिक है। काश कि ऐसा होता। कोई और बात करो। अच्छे के बाद लौटा है मेरा लाल। लाल? अपने लाल को लाल समझती हो ना तो समझा लो, वरना मेरे पास वक्त कम है। कैसा वक्त? ये क्या कह रहे हैं आप? ये मुजरिम है, पक्का मुजरिम। और मुजरिमों के लिए मेरी आखिरी वार्निंग है। ये घर मेरे लिए जेल बन गया है। मैं इसे हमेशा के लिए छोड़ दूंगा। ज्यादा आगे बढ़ोगे तो फिर दुनिया भी छोड़नी पड़ेगी। जब बोलना जल्लाद बन कर ही बोलना। ये बेटा है हमारा। बेटा है तो सिर्फ वार्निंग दे रहा हूँ। याद रखो, अगर तोलने का वक्त आया तो फिर डंडी नहीं मार सकूंगा। ये घर नहीं जहन्नुम है, और मैं इस जहन्नुम में नहीं रह सकता, नहीं रह सकता। आज के बाद आप और मेरी सूरत को भी तरसेंगे आप लोग। नहीं गाड़ी के नीचे आ गया। दिस इज अ सीरियस केस। अगर तुम खुद ठाणे ना दे तो हमको 101 तरीके आते हैं मुल्जम को लाने के। बचड़िया, हम तो तुमको लूटते हुए ले आते। थक के जाओ, ये तो खेत लंबी हो गई है चंद भाई। खेत लंबी हो गई है? ये क्या मजाक है? ये मजाक नहीं, इंसाफ है। अगर मैं इंसाफ ना करूं तो लोग मुझको करमदाद की बजाय जुल्मदाद कहने शुरू हो जाए। मैंने शूटिंग पर जाना है। वो बचड़िया, शूटिंग तो अब थाने में होगी। ओ बच्चा मेरी गाड़ी के नीचे नहीं आया। जो शख्स बच्चे को कुचल के गया उसका ये नंबर मैंने नोट किया। आप इस नंबर पे उसका पर्चा काट सकते हैं। वो सदके जा, पहले अस्पताल जाएगी। बच्चे बडूंगड़े का बयान होगा, हमारी गवाही होगी, फिर कहीं तुम्हारी रिहाई होगी। हमारे पास किस कदर कथा चूना है तेरे पसीने में। बाहर आज तूने अच्छी बात किया है, इसलिए करमदाद की जमानत पर बिना शक चले गया बचड़िया। मगर जाते जाते अपने फिंगरप्रिंट दे देगा। अदालत में गवाही के लिए खड़ी मुड़ी आना पड़ेगा। बिना शक जितनी मर्जी शूटिंग कैंसिल हो जाए। अच्छा जी, सलाम वालेकुम। ऐसा वाला तुम्हारे पास और बहुत है। आज दिन टारगेट कोई खास नहीं है। Oh, man. My husband, अच्छा वाला राइट ही मांगता। नाम अच्छा है। अच्छा वाला डायमंड तो हमारा वास्ते लकी है। ओके Burglars!
इसकी एफिशिएंसी है ये रंगदाद इस शख्स के पीछे में बहुत दिनों से ज्वारिया नहीं है ये शख्स डाकू है तुम इसका बयान लो इसका पता मैं खुद का दूंगा ओके आओगे अफान खुद ब खुद ही बेहोश हो गया उसके पास सारे राज सब सीक्रेट्स हैं एक भी पक पड़ा तो कुछ नहीं बचेगा इस आशियाने का मैं उसकी रिहाई हर हालत में चाहता हूँ एफआईआर लिखी गई है सर मत बहाना बनाओ एफआईआर का कागज के एक मामूली पुर्जे से शमशेर को डराते हो हमने बहुत कोशिश की है बॉस मैं उसकी रिहाई हर हालत में चाहता हूँ आज अभी हवलदार जिद कर रहे सर हवलदार क्या बकते हो यस बॉस वो मानता ही नहीं उसकी जरूरत है या तुम्हारी बुजदिली हमने बहुत कोशिश की दो टके का मामूली हवलदार तुम्हारे काबू नहीं आया उसकी जिंदगी भर की तनख्वाह को चार से जरब देकर उसके सामने रख देते मगर नहीं ये काम अब शमशेर को ही करना पड़ेगा वो जी तरह बच रहा मैं तो रोटी खाने बच्चा बच्चा आता हूँ बगैर इजाजत अंदर आने की माफी चाहते काफी बेतकल्लफ लग गया तुमको कोई रोटी कुकी पेश करूं मुझे शमशेर कहते नाव तो काफी करेदार कच्ची दो शेरों की आवाज आती बैठो बैठो जानवर बैठो काके की एफआईआर के सिलसिले में कौन वो जीवराज कुछ कितनी बड़ा काफी जहीन लगते बोलो क्या चंद मई वजूद तो तुम्हारा काफी पारा गौर लगता मगर हो तुम बलूंगड़े बात तो डुब करो रकम बोलो सद के जाऊं आज तक कभी कोई एफआईआर भी किया है अभी कच्ची है तुम्हारे हाथ में है मैं तुम्हें तुम्हारी जिंदगी की 10 तनख्वाहें दे सकता हूं बोलो मंजूर है सच्ची पूछो तो रुपयों की लोड तो मुझको बढ़िया है पूरे टब्बर का बोझ मेरे इन नातवा कंधों पर आया है पर भाई साहब तुम्हारा मुजरिम बड़े मुजिया है वैसे भाई जब तुम्हारा उसका तो अलग क्या है मेरे एक मुलाजिम का बेटा है एक है नेक है बैठ गया था भटक गया है भटके हुए को सीधे रास्ते पर लाना सवाब का काम है तुम तो फिर करमदाद हो करम करो करम करने वाली तो दात नब की है शर्मशेर साहब मैं न मन कम अहमक नहीं हो अहमक बनने की कोशिश कर रहे हो औलाद वाले हो करमदाद औलाद के लिए बाप का साया और बाप के लिए औलाद की खुशबू बहुत जरूरी है और मैं चाहता हूं ये दोनों चीजें सलामत रहेंगे अल्लाह के करम से सलामत रहेंगे काश तुम इसका नतीजा सोच सकते काश तुम मेरे घर प्रौणे बन के ना आए होते बेवकूफी की बातें मत करो नहीं तो पछताओगे
मुजरम की अगर और अमर की तो हो सकता है हयाती के किसी मोड़ पर तुम्हारा मेरा आमना सामना हो जाए और तुमको और पछतावना पड़े। आखिर तेज मात पास हो तुम। आज तक छोटे छोटे बदमाशों पर रोक जमाते आए हो, मुझ जैसे शरीफ आदमी के साथ पूरे नहीं उतर सकोगे। वह भाई धन श्री आई से गेट आउट। धड़कन चेक करो। जी ये बड़ी भीड़ चल रही है जी, नब्ज भी चल रही है और धड़कन भी ठीक है। अब बकवास निकाल, हजार दफा है कि आदमी चाहे लोहे का भी हो ना उधेड़ के वक्त उसकी नब्ज और धड़कन चेक करते रहा करो। ओ काटे और पानी का घूंट लाओ इसे। सोता है तो सोने दो इसे। जी यहीं पर पड़े रहने दो उसको, कहीं मुंह दाना पड़वा देना है, खुली हवा में पड़ा रहने दो इसे। तुमने तशद्दुद किया। लाश तो एक मिलने के इतला मिले आजी और किसी ने टेलीफोन दौकर का दिया है। लाश कब्जे में लेकर फौरन कार्रवाई शुरू करो। कहाँ गई मेरे बाप की वो पारसाई, वो शराफत, वो उसूल? क्या वो सब कुछ सिर्फ अपने बेटे के लिए ही था? तू भी मुझ मुसीबत मारी को तसली आया है? नहीं, मैं आपको नहीं डस रहा, आपको सच डस रहा है। आज हर गली, हर मोड़, हर जगह उस कत्ल के चर्चे हैं जो पुलिस तशद्दुद से हुआ। कातिल को एक न एक दिन तो गिरफ्त में आना ही था। बकते हो तुम, बकवास करते हो, तुम अपने बाप से नफरत करते हो। मुझे अपने बाप से सिवाय नफरत के और मिला ही क्या है? लेकिन आज आज सारा शहर मेरे बाप से नफरत करता है। वो बाप जिसने सारी जिंदगी अपनी औलाद को मोहब्बत दी न किसी को, सारी जिंदगी थानेदारी, वार्निंग, उसूल। मगर आज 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 एक चींटी के कत्ल में उसे फांसी हो जाएगी। चले जाओ,
खत्म हो जाओ, जाओ। चले जाओ। रोने से किसी की जिंदगी बच सकती ना माँ, तो आज तक किसी को फांसी ना होती, मगर किए का फल तो मिलकर ही रहता है ना। आलीजा, सारे ठाणे का बोझ मेरे निर्मीले कंधों पर आए। केस डील करता हूँ, स्टाफ को तनख्वाहें देता हूँ, मुल्जमान से जिरा करता हूँ, साहिलों को तसल्ला शसल्ला देता हूँ, अपना फर्ज भी निभाता हूँ और खिदमत खल्क भी करता हूँ। मखदूर पर तशद्दुद किया था? तशद्दुद तो मैंने कभी काहे पर भी नहीं किया आलीजा। काहे कहाँ से आ गई? मेरी घर वाली है जनाब, मासूम बंदी आए गाय की तरह। डॉक्टर की बात करो, घर की नहीं। मैं साफ साफ जवाब चाहता हूँ, हुआ क्या था? आलीजा, मैंने तो बड़े प्यार से कुर्सी पर बिठाया था, फिर तबका मार के खड़ा कर दिया और चौरी जाफर साहब के हवाले कर दिया था। उस पर तशद्दुद हुआ था, देखा तो होगा। मेरी आंखें सड़ जा आलीजा, जो मैंने देखा भी हो, मैं तो ड्राइंग रूम की तरफ गया भी नहीं। इसका मतलब है उसे ड्राइंग रूम में ले जाया गया, उल्टा भी लटकाया होगा। मुझको अपनी मोररी की कसम है सर जी, मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ। मेरी तबीयत तो मक्खन की तरह मुलायम है जी। कई बारी मेरी घरवाली ने मेरी कमीज का बोझा पार दिया, मैंने लबों को छी लिया। उसने हांडी का चप्पड़ मेरी पुटपुटी पे मारा, मैंने सब्र किया। मैं बड़ा साबर हुआ लीजा। बार बार बहक जाते हो, संजीवनी से बात करो, सच बोलो। जिसने भी उस पर तशद्दुद किया है उसका नाम बताओ। मैं बाल बच्चेदार हूँ आलीजा। तुम जुर्म पर पर्दा ही नहीं डाल रहे, बराबर के शरीक भी हो। आलीजा, मुझको छुट्टी इनायत फरमा दे। छुट्टी? जी सर, जब तक ये तश्वीश जारी रहेगी जी, मुझसे कम शम नहीं होगी जी। तश्वीश या तफ्तीश, कहना क्या चाहते हो? जबान गोते पे गोता खा रही है आलीजा, आप अफसरों के सामने अधी जान तो उंझ निकल जाती है। हम निमाने तो हुक्म को सलूट करने वाले खंड के खिडौने होते हैं आलीजा। मेरे खिलाफ जरूर कोई साजिश हुई है, मेरा निक्का निक्का जिया जनता है, मेरे बाल बच्चे आपको दुआ देंगे आलीजा, मुझको माफ कर दे। ओके ओके, जा, तुमने बहुत कुछ बता दिया है, जाओ। मैं फर्क हो गया ना, जाओ मुझ जाओ। खाना पीना छोड़कर कब तक सजा दोगे मुझको? मैं मानता हूं मेरी लापरवाही से अलाबख्श दुनिया से चला गया, और नमानी रजिया समाने की नकदरी का शिकार हो गई। बहुत जल्द एहसास हो गया आपको पुत्र, मैं अपनी गलती और कोताहियों के दिल से माफी चाहता हूं। रजिया को अब मैं खुद तलाश करूंगा। चलो मेरा पुत्र, चलो चल के रोटी टुकर खाओ। टुकर की बुरकी मजाल है जो मेरे अंदर गई है, मैं जी नहीं रहा, बस सा ले रहा। इसलिए तो मैं तेरे वास्ते पंजीरी लाई। कुछ दिनों बाद इस खाकी जिस्म ने तो पिंजर हो जाना भलिए लोग, पिंजर ने पंजीरी खा के क्या करना। अभी तो 3 अपीलें पड़ी हैं, बहुत बड़ा वकील किया है मैंने। ये क्या जुल्म किया है तुमने, वकील को फीस कहाँ से दोगी? बिशक मकान बिक जाए, वकील मैं बड़ा ही करूंगी। बलिए लोग, हमने तो अब तुर जाना है, कम से कम बच्चों के लिए त्रै मरले का मकान ही रहने देना। जब तुम न रहे तो चूल्हे में जाए ये त्रै मरले का मकान। तुम्हें क्या पता है घर में कितना बड़ा तूफान आया हुआ है,
رضی آسری اور شاہ محمد سب رو رو کر ہلکان ہو رہے ہیں. جب رضی اور آسری اپنے گھروں کو چلی جائے تو شاہ محمد سے کہنا, بچڑیا تیرا پیو بیشتی کہا کرتا تھا, بڑا شک ساری حیاتی کلرکی کر لینا پر پلس کی نوکری نہ کرنا نہ کرنا. کیوں وصیتیں لکھوانے لگے؟ میری ایک اور گل یاد رکھنا, میرے مرنے کے بعد ترائے مرنے کا مکان کرائے اوپر چڑھا کے میرے سسرالی پنڈ اپنے ماں پیو کے پاس چلی جانا, شہر میں نہ رہنا. شہر کے لوگ بڑے ظالم ہیں, ڈانڈے پہ قدرے ہیں. کیا قدر کی انہوں نے میری؟ آخر دہ جماعت پاس تھا, رہ تو الدار تھا, لیکن مزاح کی بن گیا اوپر. بند کرو یہ مزاق, بند کر دو یہ ہنگامہ, ادھورا اور بے مزہ ہے یہ سب کچھ. انتقام کی خوشی منا رہے ہیں سر. مگر شمشیر کا انتقام نامکمل ہے, کرم داد میرے کہے سے ناواقف ہے. جانے دے سر, وہ بیچارہ تو سلاخوں کے پیچھے پہنچ چکا ہے. میں اس سے خوبصورت انتقام لینا چاہتا ہوں, وہ رو سکے نہ سو سکے, سانس لے پر جی نہ سکے, ایک ایک بال سے ٹھی سے اٹھے, مرنا چاہے مگر مر نہ سکے. میں اس کے دل کو اپنی مٹھی میں لینا چاہتا ہوں. میں سمجھ گیا سر. امی مجھے ساتھ کیوں نہیں لے کے گئی؟ میرے ویر آپ بچوں کو ساتھ نہیں لے کے جاتے نا. وکیل کے گھر گئی تھی تو مجھے ساتھ لے کے گئی تھی, اور جب بس امی نے جانا تھا تو مجھے ساتھ نہیں لے کے گئی. تو کھانا کھا لینا چل. میں نہیں ہوں گا. چل میرا بھی کھانا کھا لینا, میں تیرے کپڑے دھو لوں. گاؤں کے بیٹے ان کی عزت پر قربان ہو جاتے ہیں, رستہ نہیں روکتے. گاڑی کیوں روک لی؟ یہ وہاں نہیں جائے گی. کیا بکواس کرتے ہو؟ گاڑی چلاؤ. کہا ہے نا یہ وہاں نہیں جائے گی. یہ میرے گاؤں کی عزت ہے. کیوں کتے کی موت مرنا چاہتے ہو؟ چابی میرے حوالے کر دو. نا یہ میرے گاؤں کی عزت ہے, اور گاؤں کے بیٹے اپنی عزت پر مر مٹتے ہیں. عزت کے بچے. چابی مجھے دے دو ورنہ. Thank you.
हसन बहू, वो मुझे मार देंगे। कौन? वक्त जाया ना करो, मुझे किसी तरह पुलिस तक पहुंचा दो। जिसने शमशेर की बात डाली उसने अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया। कहाँ है तेरा हवलदार बाप? किसी मजबूर लड़की को गुंडों से उठवा कर अपने आप को बहादुर समझते हो? आते हुए रांझे ने बगावत कर दी थी सर, इसी तरह, और हमने उसका कब्जा कर दिया सर। मगर क्यों? अच्छी तरह जानते हो कि हर बागी की सजा मैं खुद तजवीज करता हूँ। भूल हो गई सर, आइंदा एहतियात बरतना। ये वो हीरा है जिसकी चमक से आंखें अंधी हो रही है। ले जाओ इसे और 16 सिंगार करके इसे दुल्हन की तरह सजा दो। ये मेरे दिल की मलका बनेगी। वो बहुत जालिम है जनाब, नशों का धंधा करते हैं, डाके डलवाते हैं, कारें चोरी करते हैं और कत्ल तक करा देते हैं जी। कहाँ कहाँ ठिकानी है उनकी? दरिया के साथ साथ ऊपर की तरफ जाएं तो रंगपुर के इलाके में एक खंडर आता है जी, बस उसी खंडर के नीचे उनका ठिकाना है। वो कत्ल जो उन लोगों ने तुम्हारे सामने किया है बता सकते हो? हाँ जी, उनका साथी काका जिसके कत्ल का इल्जाम पुलिस पर लगा था एक दिन थाने से भाग कर आया। मुझे यकीन था तुम जैसा तजुर्बाकार ज्यादा देर थाने में नहीं रहेगा। जितनी देर रहा हूं सर, हैंटी खाता रहा। जुबान तो बन रही होगी तेरी। एक आध बात निकल गई है सर। मजबूर हो गया था सर? मजबूर नहीं, पुलिस के तशद्दुद का शिकार हुए हो तुम। अब पुलिस अपने इस जुर्म की सजा से नहीं बच सकेगी। इसे नहायत आराम से ले जाओ, बदबख्त पुलिस की नजर में आ गया है। थैंक यू सर। अभी ले जाओ अलीजा। नहीं, रात आराम करने दो, कल का सूरज इसकी सारी मुश्किलें आसान कर देगा। तुम सबको भी मुबारक। असल में आपकी पापी ने काला बकरा झटके दे दिया है सर जी, तो काले बकरे ने अपने काम बुखा दिया है ना जी। खुदा ने हम सबको नई जिंदगी दी है करमदार, मगर ऑर्डर है कि हमें उन मुजरिमों का फौरी तौर पर कलाकमा करना। मैं अस्सलाम वालेकुम, वह बचड़े बुचुंगड़े मैं कहा मैं आ गया हूँ। वह अजरा परवीन है, वह बैठा मैं मिठाइयां लेके आया। कुछ तो दोष तेरी चुप मेरा कलेजा पाड़ देगी भलिए लोग, कुछ तो बोल, क्या हो गया इसको? गुंडे आए थे, रतिया को उठा कर ले गए। तो तेरी टांगे टूट गई थी, तू आगे मुझको ठाने तो आ नहीं कर सकती थी। तू तो खुद मुसीबत में गिरा, बता तुझे क्या बताती।
पता नहीं काम से। हवलदार, बाप के लिए औलाद की खुशबू और औलाद के लिए बाप का साया जरूरी होता है। नतीजा तुम सोच भी नहीं सकते, तुम सोच भी नहीं सकते, तुम सोच भी नहीं सकते। हवलदार, यार मिलेगा, यार मिलेगा।
खाना एक कैद खाना था, सफेद बर्फों पर फैलती चांदनी रात की तरह रंग और हुस्न की बरसात बनकर आई हो। तुम इंसान नहीं जानवर हो। हाँ, दोनों में से कुछ नहीं, मैं शमशेर हूं, सिर्फ तुम्हारा शमशेर। इस दिल के आशियाने पर अब सिर्फ तुम्हारी हुकूमत होगी। बहुत खूब, अच्छे वक्त पर आए हो। शायद इसलिए कि तुम्हारा वक्त पूरा हो चुका है। बेवक्त की मौत तुम्हारे इस्तकबाल के लिए बेचैन है बच्चे। मौत किसका मुकद्दर है यह तो वक्त ही बतलाएगा शमशेर। कछार में आया हुआ शिकार शमशेर खुद करता है। हथियार फेंकने के लिए नहीं, जिंदगी से खेलने के लिए होते हैं ऑफिसर। मैं कहता हूँ गिरफ्तारी दे दो। मौत की वादी में खड़े होकर शमशेर को डरा रहे हो। मेरे टुकड़ों पर पलने वाला पालतू मेरी तबाही का सबब बनकर आया है। दारनी सर जी है, आज एक धी का प्यो आया है। Thank you.
के होते हुए बाप निशाना नहीं बन सकता शमशेर। बेवकूफ, ये मौत और जिंदगी का खेल है, इसमें कोई बाप और कोई बेटा नहीं। ये कानून और जुर्म की लड़ाई है। तुम तमाम कीमती कागजात और कैश लेकर थ्रीडीज के पास चले जाओ। चले जाओ। वक्त नहीं है मेरे पास। तुम अभी जिंदा हो? वह लड़की किरदार, वह तेरे जैसे सबके साथ पीने के लिए मैंने अभी तक अपने साथ ढके हुए थे वह। मेरी तीन मणि का छोड़ दे वह बदबख्ता, वह बचड़िया। मैंने तुझसे कहा था ना कि तेरा मेरा एक ना एक दिन आमना सामना जरूर होगा। मुझे माफ कर दो,
एक बार शमशेर तुझसे माफी मांगता है। सच की करूं वह तुझको अपनी तीन मणि के, अगर तेरा नाम वाकई शमशेर आए तो अपने पैरों की मिट्टी न छोड़ी वह बलूंगड़िया।